इसमें पंप कौन सा है? वो साइड है वो जो टाइट करा वही पंप है, नाड़े वाला जो है ना। हाँ लाल जो दिख रहा है हाँ वही पंप में लग रहा है, वो पीछे रिलीफ कर जाएगा। सब दिख रहा है। देख लेते हैं इससे। अच्छा बाद में बता दीजिएगा, अभी देख लेते हैं इससे। ऐसे इधर भी घुसाते हैं।